क्या तुमने कभी सोचा है जब हम जोर से छींकते हैं तो तब हमारे मुंह से कितनी तेज हवा निकलती है। यह कोरोना को साथ लेकर निकलता है। भैया संभल के रहना, कोरोना कहीं गया नहीं है। चलिए बताता हूँ। देखो, हमारे मुंह से निकलने वाली हवा की रफ्तार 160 किलोमीटर प्रति घंटे से भी ज्यादा हो सकती है। यानी ये लगभग उतनी तेज है जितनी तेजी से ट्रेन दौड़ती है। तब तो भाई हम एक बार छींक दे तो कोरोना इतनी दूर लैंड होगा कि वहाँ से वापस नहीं आएगा। लेकिन छींकते समय हजारों छोटे छोटे कण हमारे मुंह और नाक से बाहर निकलते हैं। ये कण 2 से 8 मीटर तक दूर जा सकते हैं, जिससे बीमारियां फैलने का खतरा बढ़ जाता है। छोटी सी छींक में भी इतनी ताकत होती है कि हमें हैरान कर सकती है। इसलिए सावधानी ही सुरक्षा है।